आज का सवेरा ही कल को बढ़ेगा। सब भाई बंधु मेरे समाज को मिलेगा। ये ज्ञान वाली बातचीत ध्यान दे के बात सीखो, शुरू है सफर जो तू पहला कदम लेगा। हम बदलेंगे आज तो बदलेगा कल, बचाने को ये मौसम निकाले कोई हल। लगाए जब पेड़ तब मिलेगा हाँ फल, कभी ना कभी हम भी होंगे सफल। नया पुराना ये वक्त हमारा, चलो सुधारे मिल